This is period 7, physics. And the date is Dulubagai or Dul. Date is 06-04-2021. Now I am dealing with the NCERT example. This is example number 1.11. And the page number is 35. Now you see what is said here. All of you, if you are having the NCERT, then open this page. It is said that the electric field components in the given figure are EX. EX is given alpha x to the power 3 by 2. And EY equal to EZ equal to 0. That means there is no field. If I look at the equation, because the field is distance depending, this is a non-uniform field. मैं केवल equation का मतलब बता रहा हूँ बच्चों अभी. This is non-uniform field. And you can see on increasing the value of the x, the value of the e will increasing. On increasing x, value of e will increase. E की वैल्यू क्या होगी? इंक्रीज होगी. और कोई भी फील्ड y और z एक्सिस में नहीं है. हियर इन्होंने अल्फा को हमें दे रखा है. अल्फा इज गिवन 800 न्यूटन पर कूलम मीटर टू द पावर 1 अपॉन. कैलकुलेट द फ्लक्स थ्रू द. अब इन्होंने हमसे जो कंडीशन कही है वो क्या है कि दैट देयर इज अ प्लेन सपोज एक्स वाई जेड फ्रेम दे रखा है मैं इस फ्रेम में एक क्यूब रखा हुआ है देयर इज अ क्यूब This is x, y, z. They are asking you to find out the flux passing through the cube and the charge enclosed in the cube if the side of the cube, this is the side A. This is the side of the cube A. The value of the A is given 0.1 meter. अब इंटरेस्टिंग थिंग यू सी दैट द फील्ड इज ओनली अलोंग एक्स एक्सिस दिस इज ई एक्स नो फील्ड इज अलोंग वाई एक्सिस नो फील्ड इज अलोंग जेड एक्सिस वन थिंग सेकंड थिंग व्हेन द फील्ड यू सी दिस फील्ड इज नॉन यूनिफॉर्म इन नेचर इफ आई पुट एक्स इक्वल टू जीरो देन द ई विल बी जीरो दैट मींस एट दिस प्लेस द ई इज जीरो एंड हियर द ई विल बी एक्स का वैल्यू मैं क्या लगाऊंगा यहां से लेकर यहां तक के लिए यहां पे एक्स का वैल्यू ए आ जाएगा So field is increasing with the distance. Got it? Clear? Now you see that on this Gaussian surface, if I draw the area vector, then the area vector will be, there will be the six area vector. One area vector is N1. Second area vector is N2 along the y-axis. Third area vector is along the z-axis. This is N3. Fourth area vector is here. This is N4. Fifth area vector is outside, this is N5. Sixth area vector is here, N6. Got it? So there are the six area vectors. Is this clear to all? Is this clear? That how many area Sir, vectors? Sir, I was starting to understand. देख सकते हैं आप लोग मैंने कितने area vector बनाए यहाँ पर these are the six area vectors
This is the sixth area vector, N6. Got it? Anyone having any doubt regarding this? Sir, एक बार starting से बता दीजिए sir, question क्या था? बिल्कुल. I said you कि the question says the electric field component in the figure 1.27 r Ex equal to alpha x to the power 3/2. ये जो field है बेटा ये x axis के along दे रखा है. Ey equal to Ez equal to 0. यानी कि y और z axis में कोई भी electric field नहीं है. ठीक है? हमसे कहा जाता है, मैं डायग्राम को रीड्रॉ करता हूं फिर से ताकि और ज्यादा क्लियर हो जाए. हमसे कहा जाता है कि फाइंड आउट द फ्लक्स पासिंग थ्रू द क्यूब. यहां से एक क्यूब बनाया गया है, उस क्यूब से पास होने वाला फ्लक्स बता रहे हैं. तो मान लीजिए दिस इज द कोऑर्डिनेट फ्रेम, दिस इज एक्स, दिस इज वाई, दिस इज जेड. There is a cube. And the cube is having the six faces. The side of the cube is given A. Okay? When you draw the area vector here, then this is the first area vector N1. The second area vector will be on this side, N2. Third area vector will be on the top, N3. Fourth area vector will be here, N4. Fifth area vector will be on this side, z axis along, N5. And the sixth area vector is negative y axis. Got it? It is said that the electric field, yahan jo electric field hai, ye electric field ja raha hai, this is E. And this electric field is non-uniform, Ex. Got it? Clear? Now yes, you sir. Can see that the four area vector, unit vector N2, unit vector N3, unit vector N5, and unit vector N6 are perpendicular to Ex. Got it? So their flux will be zero. इनका flux क्या होगा? Zero होगा. तो ये ठीक है. N1 is parallel to E and N4 is anti-parallel. N4 is anti-parallel aap dekh sakte hain the electric field is only in the positive x axis ye ja raha hai electric field and the area vector N1 is here is wali face par second area vector is here is wali face par ye ja raha hai N4 इलेक्ट्रिक फील्ड के अपोजिट है. ये हो जाएगा 0 डिग्री के एंगल पर और इसका एंगल कितना हो जाएगा बच्चों? 180 डिग्री. इस जगह पर फील्ड बनेगा E1 क्योंकि ये फील्ड नॉन यूनिफॉर्म है. इस जगह पर फील्ड बनेगा E2. एक मिनट, डायग्राम में कुछ चेंजेस तो नहीं है? ओह सॉरी, ये डायग्राम में ना ओरिजिन पे नहीं है, माफ कीजिएगा मैंने गड़बड़ी से ये ओरिजिन पे बना दिया. आई एम ड्रॉइंग इट अगेन. मुझे दूसरा क्वेश्चन ध्यान रहा. एरिया वेक्टर्स वैसे ही रहेंगे. वैसे इस टाइप का भी क्वेश्चन बोर्ड में कई बार आया जो ओरिजिन से रखा हुआ है. ठीक है, बाद में क्योंकि रिकॉर्डिंग तो हो ही गई है. जी सर, एक बार फिर से समझा दीजिए वाला. आराम सर में, दिस इज वाई, दिस इज एक्स, दिस इज जेड. ये जो क्यूब रखा हुआ है बच्चों यहां पर रखा है. फर्स्ट ऑफ ऑल यू सी द इक्वेशन जो आपको दे रखी है, उस इक्वेशन का मीनिंग क्या है. दिस डिस्टेंस इज गिवन ए एज वेल, दिस डिस्टेंस इज ए.
दिस इज द क्यू, इलेक्ट्रिक फील्ड केवल वाई और जेड में जीरो है, एक्स एक्सिस के अंदर इलेक्ट्रिक फील्ड है, तो ई एक्स यहां मिलेगा. व्हाट इट, अगर मुझे फ्लक्स कैलकुलेट करना है तो अब मुझे जो फ्लक्स मिलेगा वो केवल एक इस फेस पे मिलेगा बच्चों. और सेकंड जो फ्लक्स मिलेगा मुझे बच्चों को इस वाली फेस पे मिलेगा. गॉट इट. वो जो क्वेश्चन मैंने से ओरिजिन से स्टार्ट किया था उसके लिए अपने आप ट्राई कीजिएगा, मैं बाद में इस पर एरिया वेक्टर बनाऊंगा. दिस इज एन वन, ठीक है. इस पीछे वाली सरफेस का बनाऊंगा जो जेड एक्सिस के नेगेटिव में जा रही है, वो वाला सरफेस ये जाएगा एन टू. ये वाला सरफेस जो वाई एक्सिस के ऊपर है एन थ्री. नाउ दिस सरफेस ऑन द वाई जेड प्लेन दिस इज एन फोर. ये जो जेड एक्सिस की तरफ जा रहा है दिस इज एन फाइव. एंड विच इज ऑन द एक्सजेड डाउनवर्ड डायरेक्शन दिस इज एन सिक्स. एम आई क्लियर? व्हाट इट, कहिए ठीक है. इज दिस क्लियर टू ऑल? Is this clear? Yes, sir. Now you can see the unit vector N2, that means this one. Unit vector N3, that means this one. Unit vector N5, that means this one. And the unit vector N6 are perpendicular to EX. So Devanshi, iska flux zero ho jayega. Hamare sath mein is samay hain keval 5 log. Badi galat baat hai. Lekin jo log hain bahut badhiya. Shabash. Theek. And the N1 is parallel to the field. You can see. ये N1 जो है बेटा फील्ड के पैरेलल है, और ये जो N4 है ये फील्ड के एंटी पैरेलल है. यानी कि इसका एरिया वेक्टर फील्ड के साथ 0 डिग्री के एंगल पर होगा, इसका एरिया वेक्टर फील्ड के साथ 180 डिग्री पर होगा. तो ये ठीक है. Got it? इस सरफेस का नाम मैंने 1 रख दिया, इसका नाम मैंने 4 रख दिया. अगर मैं फील्ड देखूं तो फील्ड जनाब x के साथ में चेंज हो रहा है. दैट मींस फॉर द फर्स्ट सरफेस हियर The value of the x will be from measured from origin to here. This is x ka value 2a hoga. Kahiye theek hai. And for the fourth surface, the value of the x will be a. Am I clear in my words? Am I clear? Yes, sir. Ji sir. Sir, agar ye origin par rakha hota to fir coordinate sir a comma 0 hote. और जीरो कॉमा जीरो फोर्थ सरफेस होती तो इसके कोऑर्डिनेट होते जीरो कॉमा जीरो और फर्स्ट का कोऑर्डिनेट होता है एक कॉमा जीरो. यस गॉट इट. यस ठीक है. नाउ यू सी व्हेन आई कैलकुलेट द फ्लक्स देन द फ्लक्स फॉर सरफेस वन डी फाइव वन equal to EDA to E1 DA unit vector N. Here E1 is alpha x1 to the power 3 by 2 and x1 equal to 2a. So E1 is alpha 2a to the power 3 by 2. So D phi 1 the flux of it is alpha 2a to the power 3 by 2 and this is the area. This I can say this is EDA cos 0. I hope that you people don't mind. Yes. This is written 0. Got it? So EDA, ab area kya lagaoge? Because this is a cube. Cube ki jo face hoti hai bachcho wo square hoti hai. Ye jo face hai na ye square hai. Agar ye square ho gayi to iske badle aa jayega a square. cos 0 a. अगर मैं d phi 2 कैलकुलेट करूंगा फ्लक्स फॉर सेकंड सरफेस या सरफेस 4 तो phi 2 लिख दिया मैंने. दिस इज e 4 d a यूनिट वेक्टर n 4. यहां पर जो E4 होगा बच्चों वो दिस इज अल्फा a टू द पावर 3 बाय 2 क्योंकि यहां पर x की वैल्यू कितनी लगेगी a. ठीक है तो d phi 4 इक्वल टू e4 da एंड द cos 180.
दिस इज माइनस e4 का वैल्यू अल्फा a टू द पावर 3 बाय 2 दिस इज a स्क्वायर गॉट इट टोटल फ्लक्स विल बी d phi इक्वल टू d phi 1 प्लस d phi 2 If you add these two, तो d phi जरा गौर से देखेगा यहां पर this is alpha. मैंने इसको थोड़ी देर के लिए अपने अकॉर्डिंग में लिख रहा हूं बेटा 2 टू दी पावर 3 बाई 2. This is a टू दी पावर 3 बाई 2 एंड a square. If you add these two, this is a टू दी पावर 5 upon 2 माइनस इसके लिए माइनस आएगा alpha एंड a टू दी पावर 5 बाई 2. आई होप द मैसेज इज क्लियर. तो टोटल फ्लक्स थ्रू द क्यूब अल्फा कॉमन आ गया ए टू दी पावर 5 बाई 2 कॉमन आ गया ब्रैकेट में रह गया 2 की पावर 3 बाई 2 माइनस 1. दिस इज योर आंसर फर्स्ट वन. द वैल्यू ऑफ द अल्फा इज गिवन हियर. दिस इज द वैल्यू ऑफ द अल्फा यू कैन पुट. द वैल्यू ऑफ द ए इज गिवन यू कैन पुट. ठीक है सो यू कैन कैलकुलेट द एग्जैक्ट आंसर. एम आई क्लियर इन माई वर्ड्स? इज दिस क्लियर टू ऑल? Is this clear to all? Yes, sir. ठीक है जी. अब now what they are saying to calculate the charge. Charge enclosed in the cube. तो charge equal to q equal to phi into epsilon. यही तो होता है phi equal to q upon epsilon. Phi is this is d phi. The value of the d phi is this. Here alpha a to the power 5 by 2. A to the power 3 by 2 minus 1 into epsilon naught. This will be your answer. Got it? Is this clear to all? Once I am giving you this quick view of it, एक बार फिर बताने की कोशिश करता हूँ बच्चों. फिर देख लीजिए हमने क्या कहा. हमारे पास में एक क्यूब है. हमने उस क्यूब को यहाँ पर फ्रेम में रख दिया एक्स वाई जेड में जिसमें इलेक्ट्रिक फील्ड की कॉन्फ़िगरेशन दे रखी है ई एक्स इक्वल टू अल्फा एक्स टू द पावर 3 बाई 2 ई वाई एंड ई जेड आर जीरो. हमसे कहा जाता है कि इस क्यूब के पास होने वाले फ्लक्स को कम कीजिए. हमने क्या करा उसके लिए हमने क्यूब के डिफरेंट फेसेस कितने फेसेस होते हैं 6 All the six face per area vector बनाया, ठीक है? Because electric field is in direction of x-axis only, तो पता चला कि किन्ही भी four surfaces जो x-axis के parallel में नहीं थे, उन सब पर flux क्या होगा zero हो जाएगा. तो हमने बनाया उसको e2, n2, n3, n5 and n6, इनके हमने flux zero देख लिए, ठीक है? दो flux हमें count करते हुए मिले one and one. जो इलेक्ट्रिक फील्ड के पैरेलल है. सेकंड इज n4 जो इलेक्ट्रिक फील्ड के एंटी पैरेलल है. हमने दोनों में e की वैल्यू पुट करी और उसके बाद में सिंपलीफाई किया. गॉट इट? अब मैं आपको वो क्वेश्चन बनाकर दे देता हूं जो मैंने गलती से पहले बना दिया था. इन गिवन फिगर फाइंड आउट इलेक्ट्रिक फ्लक्स सर. ये आपने चार्ज कैसे निकाला ऊपर? गॉस थ्योरम सेज phi इक्वल टू q अपॉन एप्सिलॉन नॉट. अच्छा वी हैव कैलकुलेटेड एप्सिलॉन नॉट वी नो सो वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ द चार्ज. गॉट इट? यस सर. इलेक्ट्रिक फ्लक्स पासिंग थ्रू द क्यूब. Ex equal to Ax plus B. Ey equal to Ez equal to 0. A and B are some constant. ठीक है. And the diagram is figure जो दे रखी है वही रहेगी.
tomorrow in any one period I will explain you the activities for the next academic session, because this is only to be written. Okay, the side of the cube is a, no sorry, l, ye to constant ho chuka hai. Side of cube is l. ठीक है, कर लेंगे इसे, अगर नहीं हो पाएगा तो कल डिस्कस करेंगे. नेक्स्ट क्वेश्चन इज लास्ट एग्जांपल आ रहा है एनसीईआरटी का, लास्ट है या सेकंड लास्ट है, 1.12, वेरी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन. इट इज सेड दैट द इलेक्ट्रिक फील्ड इज यूनिफॉर्म इन पॉजिटिव एक्स एक्सिस. Electric field is uniform and is positive in the positive x and uniform of the same magnitude but negative x direction negative. ठीक है, देखो इन्होंने value लिखी है, it is given by E equal to 200 I cap Newton per coulomb for x greater than 0. E equal to -200 I cap Newton per coulomb for x lesser than 0. देख सकते हैं. If you see the difference in the equation, पिछली बारी में जो equation थी सर, वो केवल ये थी, I cap था बिल्कुल, लेकिन यहाँ पर x की power change हो रही थी, 3/2 थी. अगर मैं x equal to 0 लगाता, e 0 हो जाता, x की वैल्यू 1 लगाता तो अल्फा मिलता, x की वैल्यू 2 लगाता तो अल्फा 2 को दी पावर 3/2 होता, अल्फा की वैल्यू x की वैल्यू 3 लगाता तो मुझे हर बार बढ़ती हुई वैल्यू मिलती. यानी कि अगर मैं आपसे कहूं ये फील्ड में बनाता तो शायद ये ऐसा, बिकॉज दिस इज डिस्टेंस डिपेंडिंग एंड इंक्रीजिंग थी, ये ऐसा फील्ड था. लेकिन अब जो क्वेश्चन में कहा गया है, हियर the field is having only magnitude, it is independent of distance. Independent yani ke ye field jo hai har taraf constant rahega. To maine iska jo nature banaya x y z, aaj kyunki bahut sare questions ho gaye hain to ho sakta hai ki aap thoda thak gaye ho, to agar clear nahi ho paya then tomorrow again you may discuss. This is the nature of the field. And please communicate to all that they must also join the class. Around 50% people have joined in the first session. उसके बाद से लगातार strength dilute होती गई. This is the nature of the field. ठीक? This field is uniform in both the axes. X axis के positive और negative दोनों में यह uniform है. आपसे कहते हैं कि दैट राइट सर्कुलर सिलेंडर ऑफ द लेंथ 20 सेंटीमीटर एंड द रेडियस 5 सेंटीमीटर हैज इट सेंटर एट ओरिजिन. यहां पर इस तरह से एक सिलेंडर रखा गया कि उसका ओरिजिन इधर आ गया. ये फिगर आ गया, गॉट इट? अब अगर इसको देखने से ही मालूम पड़ता है, क्या मालूम पड़ेगा? अगर मैं इस पर एरिया वेक्टर बनाऊंगा टुवर्ड्स द राइट, तो एरिया वेक्टर ये वाला इधर आ जाएगा, ये वाला एरिया वेक्टर इधर चला जाएगा. कहिए ठीक है, इसका नाम रख दीजिए n1, इसका नाम रख दीजिए n2, और जो कर्व सरफेस होगी उसका एरिया वेक्टर किधर जाएगा बच्चों? n3, इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर. कहिए ठीक. यानी कि जो फ्लक्स मिलेगा मुझे वो केवल एक इस सरफेस पे मिलेगा और एक फ्लक्स मुझे इस सरफेस पे मिलेगा, केवल दो सरफेस पे फ्लक्स मिलेगा. कहिए ठीक है, गॉट इट? चलिए, ऊपर वाला कैंसिल हो जाएगा, n3 कैंसिल हो जाएगा ना n4 से? बिल्कुल नहीं. क्यों नहीं कैंसिल होगा? क्योंकि फील्ड x एक्सिस की पॉजिटिव डायरेक्शन में भी है और फील्ड x एक्सिस की नेगेटिव में भी है. यहां पर e और n1 के बीच में एंगल थीटा इक्वल टू 0 डिग्री, यहां पर भी n1 और e2 के बीच में एंगल थीटा इक्वल टू 0 डिग्री. कहिए ठीक है, यस सर, गॉट इट? यस सर. Angle between E and N1, 0 degree. Angle between
E and N2, 0 degree. Angle between E and N3 is 90 degree. Got it? Clear? So total flux d phi is E dA unit vector N1 plus E dA unit vector N2 plus E dA unit vector N3. तो ये तो जीरो हो गया. तो दिस इज E, इसके E का मतलब दिस इज E dA cos 0. दिस इज E dA cos 0. This is 2 EDA. अब अगर इसको मैंने phi कर दूं पूरी सरफेस के लिए तो 2, the value of the E, you can see the magnitude is 200. This is 200. And the area of this part will be used. आप देख सकते हो केवल इस पार्ट का एरिया यूज होगा बच्चों, है ना? So this is pi r square. And the value of the r is given 5 centimeter. This is to be converted to 0.5 meter. Am I clear in my words? Can you think? Is this clear? Is this clear? Once you go through the question, check कर लीजिए पूरी तरह से. सर एक बार फिर से बता दीजिए. Yes, sir. Listen again. What is said? अच्छा क्वेश्चन आपने पढ़ लिया. सर ऐसे. बोलिए बोलिए बोलिए. देखो आपसे कहा गया सबसे पहले इलेक्ट्रिक फील्ड के बारे में. एन इलेक्ट्रिक फील्ड इज यूनिफॉर्म. एक इलेक्ट्रिक फील्ड यूनिफॉर्म है एंड इज पॉजिटिव इन एक्स डायरेक्शन फॉर पॉजिटिव and is positive and in positive x direction for positive x and uniform in the same magnitude but in negative x direction for negative x. Got it? यानी कि x greater than 0 पर e positive है, x lesser than 0 पर e negative है. Got it? दोनों जगहों पर electric field है लेकिन फर्क कितना है. ये जो minus 200 i लिखा है ना सर, इसका बेसिक मीनिंग पता है क्या हुआ? इसका बेसिक मीनिंग हुआ माइनस आई कैप. लिखूं तो E इक्वल टू 200 माइनस आई कैप. कहिए ठीक है राजी? यानी कि इलेक्ट्रिक फील्ड 200 मैग्नीट्यूड का टुवर्ड्स द नेगेटिव एक्स एक्सिस. नाउ देन आफ्टर वी हैव सेड दैट अ राइट सर्कुलर सिलेंडर ऑफ द लेंथ 20 सेंटीमीटर, दिस इज द लेंथ 20 सेंटीमीटर. कहां पे रखा हुआ है? ओरिजिन पे विद द सेंटर. यानी कि हाफ सिलेंडर ऑन द एक्स एक्सिस पॉजिटिव, हाफ सिलेंडर एक्स एक्सिस नेगेटिव. गॉट इट? एंड देन आफ्टर इट इज सीन, फिर क्या देखा गया कि जब इसको मैंने रख दिया देन द एरिया वेक्टर ऑन दिस फ्लैट सरफेस इज इन द सेम डायरेक्शन. एरिया वेक्टर हेयर इज इन द सेम डायरेक्शन एंड द एरिया वेक्टर हेयर इज इन परपेंडिकुलर डायरेक्शन. गॉट इट? गॉट इट? So angle is 0 degree here. Angle is 0 degree here. Angle here is 90 degree. Theta. Angle between E and N1 is 0 degree. That means E and N1 are parallel. E and N2 are parallel. E and N3 are 90 degree. Am I clear? Then after you see the total flux, when you calculate the flux, the d phi equal to E dA unit vector N1, E dA unit vector N2 plus E dA unit vector N3. So this is EDA cos 0, EDA cos 0, and this complete will vanish because angle of the 90 degree, because EDA cos 90 aata, wo 0 ho jayega. In dono ko add kar dunga, 2 EDA milega. Clear? The value of the magnitude of the E is 200. So this is 200. DA is pi r square. The flux calculate ho jayega. Aur uske baad main aapse kaha gaya, charge calculate kijiye. So Q equal to epsilon naught into phi. This is your answer. Is this clear to all? Sir, इसमें area vector तीन ही होंगे या चार होंगे?
एरिया वेक्टर, देखो कर्व पूरी एक ही सरफेस होगी, ये सिलेंडर है तो एक डिस्कंटिन्यूटी यहां पर आई, एक डिस्कंटिन्यूटी यहां पर गई, लेकिन ये वाली पूरी सरफेस एक ही है। तो इसमें आप एरिया वेक्टर किसी भी तरफ बना लीजिए, आप एरिया वेक्टर आपका मन मेरी तरफ जाने का नहीं करता, आप यहाँ पे बनाइए, इस जगह पे लीजिए और नीचे की तरफ जाएगा एरिया वेक्टर, वो भी परपेंडिकुलर जाएगा। लेकिन आप ये नहीं कह सकते कि एरिया वेक्टर कर्व सरफेस इज वन ओनली, पूरे सिलेंडर को बंद करने के लिए मुझे एक ही कर्व की जरूरत पड़ती है ना? क्यों जी? यस सर। यस सर। सो दिस इज ऑल, एक न्यूमेरिकल बचा है, दैट वी डिस्कस टुमारो मॉर्निंग। मैं आपको एक होमवर्क देता हूं, जब तक आज मैंने आपको कुछ क्वेश्चंस दिए हैं, और देखिए कुछ क्वेश्चंस आपने भी करने चाहिए एनसीईआरटी से, ठीक है? इन गिवन फिगर पुराने क्वेश्चन रिवाइज कर ले एक बार। हाँ पुराने रिवाइज कर लीजिए, इसको रहने देता हूँ, है ना, क्योंकि काफी सारे क्वेश्चन हैं आज, ठीक। सो इफ यू से आई मे टर्न ऑफ द मीटिंग, यू पीपल मे रिवाइज योर वर्क ऑल्सो, बताइए। Or someone is having the doubt to discuss, please discuss. Because around 7 minutes are left in the matter. आप ये क्वेश्चन देखना चाहो देख सकते हो। सर ऑफलाइन दोबारा कब स्टार्ट होगी क्लास? ऑफलाइन बेटा कुछ कह नहीं सकते, क्योंकि मुझे लग रहा है कि अभी तो इलेक्शन वगैरह के वजह से थोड़े से क्लासेस को बेशक इन्होंने रोका हुआ है,